डे 86। हाय गाइस, तो कैसे हो आप लोग। आज मैं बताने वाला हूँ मैं क्रूज शिप पे रोज 13 घंटे काम करने के बाद क्या मील लेता हूँ। सबसे पहला मील मेरा ब्रेकफास्ट मील होता है, जिसमें कि मैं 4 वॉलनट, 6 बॉइल्ड एग्स, ओनली एग व्हाइट और उसके साथ 2 बनाना लेता हूँ। मील नंबर 2 जो कि होता है मेरा लंच में मैं करता हूँ 3 चिकन ब्रेस्ट। तो आज मेरे पास थोड़ा टाइम था तो मैंने चिकन ब्रेस्ट को थोड़ा सा वेजिटेबल के साथ सौते कर लिया और उसके साथ थोड़ा सा राइस। मील नंबर 3, इस मील को खाने के लिए मेरे पास सिर्फ 10 मिनट ही होते हैं, तो इस मील में मैं बुफे से कोई भी चिकन का मेन कोर्स लेता हूँ और थोड़ा सा राइस, और ये मेरा प्री वर्कआउट मील भी होता है। मील नंबर 4, 1 स्कूप ऑफ वे प्रोटीन, राइस, दाल और चिकन ब्रेस्ट। ये मेरा पोस्ट वर्कआउट मील होता है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना।